क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जब कोई और जम्हाई लेता है तो हमें भी अपने आप जम्हाई आने लगती है? इसे कहते हैं कॉन्टेजियस यॉनिंग यानी संक्रामक जम्हाई। वैज्ञानिकों का मानना है कि इसका संबंध हमारी एम्पैथी यानी दूसरों की भावनाओं को महसूस करने की क्षमता से जुड़ा है। जब हम किसी को जम्हाई लेते देखते हैं तो हमारा दिमाग भी उसी भावना से जुड़ जाता है। ये एक तरह का सोशल बॉन्डिंग रेस्पॉन्स है, यानी ये सिर्फ आलस्य नहीं बल्कि इंसान के जुड़ाव की निशानी है। अब अगली बार कोई जम्हाई ले तो समझिए कि आपका दिमाग भी कनेक्ट कर रहा है। क्या आप अभी भी जम्हाई ले रहे हैं? यानी आप इस वीडियो से कनेक्ट कर रहे हैं।